अरे मेरा तो कछुआ मर गया। इसे अपने दोस्त के पास ले जाता हूँ। चमन देखो मेरा कछुआ मर गया। क्या तुम्हारा कछुआ मर गया? हाँ। चलो चमन इसे जमीन में गाड़ देते हैं। ठीक है, पहले जमीन में गड्ढा खोद लेता हूँ और एक लकड़ी भी लगा दूंगा। अब इस कछुए को गाड़ देता हूँ। मुझे कछुए की बहुत याद आएगी। यहाँ लकड़ी गाड़ देते हैं। दोस्त तू मुझे छोड़कर क्यों चला गया? चलो टिंकू इसके पैर छी लेते हैं। हाँ ठीक है। अरे ये दोनों बच्चे क्या कर रहे हैं?